Hello everyone, good evening, good afternoon or good morning, whatever time you're watching this video. Again, welcome back to My English Classes. Thank you for your subscription, your likes and your comments, as I'm being motivated by it. Now today we are going to study about the lesson Fire, Friend and Few from class 7th, Honey. Now, fire is what? Fire is both useful and dangerous as well. What is fire? How do we discover it? How do we control it? Now in this lesson we are going to see these points, and the whole lesson is related to fire. Every man didn't know what fire was, but he must have seen the damage it could cause. He must have watched lightning and volcanoes long before he began to use fire himself. Fire was powerful and dangerous, and he was frightened. Now in the early years, though we didn't knew about fire, but we have seen, jaise hota na kuch cheeze hum log nahi jante fir bhi hum log dekhe hue hote hain. In the same way, early men didn't knew what fire was, but it has brought damage to the world in the form of volcanoes. And the fire is powerful and dangerous also. जब volcano फटता है उसके lava बहुत dangerous होता है, but on the other hand that lava is very useful also to some extent. So in the same way fire is both. Okay, fire may have puzzled every early man, but we know how the fire is the result of the chemical reaction. Fire is the result of chemicals. When the oxygen in the air combines with carbon and hydrogen in the fuel, a chemical reaction takes place. Okay, what is added? When oxygen in the air combines with carbon and hydrogen in a fuel, tel mein, theek hai? Then chemical reaction hota hai, and that chemical reaction is called energy. Energy in the form of heat and light is released in this process. What is we called fire? How the fire was formed? With the oxygen in the air combined with carbon and hydrogen in the fuel, and chemical reaction takes place, and whatever energy is formed from that, that is called fire. Three things are needed to make fire: fuel, oxygen and heat. Wood, coal, cooking gas and petrol are some examples of fuel. Oxygen comes from the air. That is why when we blow on laundering paper, it often bursts into flame. क्यों? क्योंकि ऑक्सीजन क्योंकि हवा में है, तो जब भी हम आग लगाते हैं या आग का काम करते हैं तो वो तुरंत फैल जाती है. क्यों? Because of oxygen in the air. The third thing needed in to make fire is heat, गर्मी. Fuel and oxygen do not make fire by themselves, or else a newspaper or a stick lying in the open would catch fire on its own. To turn a piece of paper or wood, we heat it before it catches fire. ठीक है, अब जैसे हम लोग खाना बनाते हैं तो बिना गर्म कढ़ाई के और तवे के गर्म हुए हम सब्जी और रोटी नहीं बना सकते. So what happens first? We heat the utensil and then we cook our food. In the same way, before we see that there is fire, the particular thing is heated first. We generally do it with a lighted match. Every fuel has a particular temperature at which it begins to burn. This temperature is called the flash point or kindling temperature of the fuel. अब ऐसा नहीं कि आप कोई चीज गर्म करो तुरंत आग पकड़ लेता है. No, everything has a particular temperature point. जब वो उस पॉइंट को क्रॉस कर लेता है तभी वो फायर क्रिएट करता है, एंड दैट इज कॉल्ड फ्लैश पॉइंट. इट इज समटाइम्स सेड दैट द फायर इज अ गुड सर्वेंट बट अ बैड मास्टर. यस, इट इज ट्रू. इट ओनली मीन्स दैट फायर इज वेरी यूजफुल एज लॉन्ग एज इट इज केप्ट अंडर कंट्रोल. ओके, फायर इज यूजफुल जब तक हम उस फायर को अपने कंट्रोल में रखते हैं. For instance, we use it to cook our food, warm our homes in winter and to generate electricity. But on the other hand, if fire gets out of control, it can be very dangerous. Right? If we don't control it, it will burn everything.
Each year, thousands of homes and shops are damaged by fire. Vast areas of forest are also destroyed and hundreds of people are killed or injured. जैसे पटाखे होते हैं, पटाखों को जब हम जलाते हैं तो हम दूर होकर जलाते हैं, अगर हम इधर मुंह रख के जलाएंगे उस पर तो क्या होगा, हमारा मुंह जल जाएगा. सो दिस इज कंट्रोलिंग ऑफ फायर, कि हम अपने आप को बचाते हुए हम आग जलाते हैं, ठीक है. जब तक वो आग हमारे कंट्रोल में होती है दैट इज सेफ, दैट इज गुड फॉर अस. बट एज सून एज जैसे कभी कभी घरों में सिलेंडर बर्स्ट हो जाते तो वो आउट ऑफ कंट्रोल हुआ तभी तो आग लगी. Just as three things are needed to start fire, there are three main ways in which a fire can be put out. Put out means we can control. अगर आग कहीं लग गई है. In each, one of the three things needed for burning is taken away. ठीक है? There are three steps, three things from which we can control fire. We'll see what are those three things. First example, we can take away the fuel. If the fire has no fuel to feed on, no burning can take place. मतलब अगर तेल वहाँ पे नहीं है तो आग नहीं बढ़ेगी. We often let a fire die out simply by not adding more fuel to it. अगर मान लीजिए आग लग भी गई है तो अब ये नहीं कि उसमें, जैसे कहते हैं ना, कोई गुस्सा तो घी में तेल का काम करना, तो that is wrong. अगर हम और fuel डालेंगे तो उससे क्या होगा, आग बढ़ती जाएगी. तो first step क्या है, we should remove the fuels from the surroundings. तो आग जो है वो बढ़ेगी नहीं. सेकेंड वे क्या है, ऑफ पुटिंग आउट अ फायर इज टू प्रिवेंट ऑक्सीजन फ्रॉम रीचिंग इट. मतलब जब आग लगती है तो सब जगह के खिड़की दरवाजे ऐसे कर देने चाहिए कि जिससे ऑक्सीजन ना आए. नो सप्लाई ऑफ ऑक्सीजन मीन्स नो फायर. अगर ऑक्सीजन नहीं है तो फायर स्प्रेड नहीं करेगा. स्मॉल फायर्स कैन बी पुट आउट ऑफ स्मूथ अर्थ विद अ डंप ब्लैंकेट और अ सैक. जो छोटी मोटी फायर होती है वो क्या होती है, वो थोड़ा सा क्या कहते हैं, हम ब्लैंकेट से बुझा सकते हैं, थोड़ा पानी डाल के बुझा सकते हैं, बालू डाल के बुझा सकते हैं. दिस स्टॉप्स ऑक्सीजन रीचिंग द बर्निंग मटीरियल. ठीक है, जब हम ब्लैंकेट डाल देते हैं या सैंड डाल देते हैं तो ऑक्सीजन नहीं मिलती है. जब ऑक्सीजन नहीं मिलती तो फायर अपने आप बंद हो जाती है. समटाइम्स कार्बन डाइऑक्साइड इज यूज टू एक्सटिंग्विश फायर. It does not allow oxygen to reach the burning material. ठीक है, एक और स्टेप है कि हम कार्बन डाइऑक्साइड का यूज करते हैं टू स्टॉप फायर स्प्रेड ऑल ओवर. द थर्ड वे ऑफ पुटिंग आउट ऑफ अ फायर इज टू रिमूव द हीट. क्योंकि हीट, ऑक्सीजन और फ्यूल ही फायर को स्प्रेड करते हैं. अगर हम तीनों चीजों को हटा देंगे तो फायर स्प्रेड नहीं होगा. इफ द टेम्परेचर कैन बी ब्रॉट डाउन बिलो द फ्लैश पॉइंट. I have told you what is flash point. At particular heat, the fire takes place. तो अगर हम उस हीट को ना बढ़ने दें तो फायर नहीं लगेगा. The fuel stops burning. You blow on a burning matchstick or a candle to put it out. In doing so, you remove the hot air around the flame, bringing down its temperature below the flash point, and the candle goes out. Goes out means it doesn't burn. Sometimes water is sprayed on a fire. It absorbs heat from the burning fuel and lowers the temperature. अब जैसे हमारा हाथ वाथ कहीं जल जाता है तो हम क्या करते हैं, पानी के नीचे रखते हैं. क्यों? क्योंकि जो हीट है उसकी वो कम हो जाती है. इन द सेम वे व्हेन फायर टेक्स प्लेस, इफ यू पोर वाटर इनटू इट, तो वो क्या करता है, हीट को कम कर देता है जिससे फायर कम हो जाती है. द ब्लैंकेट ऑफ वाटर ऑल्सो कट्स ऑफ द सप्लाई ऑफ ऑक्सीजन एंड द फायर इज एक्सटिंग्विश्ड. रुक जाती है अगर गीला ब्लैंकेट भी हम आग के ऊपर डाल देते हैं. Some fires cannot be put out with water. If water sprayed into the oil fire, अभी तो था कि water से बुझ जाता है, लेकिन अगर oil fire है, अगर उसमें हम water spread करेंगे तो वो और आग को बढ़ा देगा. तो oil will float on the top of the water and continue to burn. This can be dangerous because water can flow quickly. Water क्या है, पूरी तरह तुरंत फैल जाता है. तो अगर ऑयल पे आग लगी है और हम पानी डाल देंगे तो वो और एरिया को कवर करके, क्योंकि ऑयल जो है वो वाटर के ऊपर रहता है, तो वो पूरे एरिया में फैल जाएगा जहां जहां पानी गया है. ठीक है, वाटर शुड ऑल्सो नॉट बी यूज ऑन फायर कॉज बाय इलेक्ट्रिकल अप्लायंसेस. वाटर और कहाँ नहीं है, इलेक्ट्रिकल अप्लायंसेस. द पर्सन स्प्रेइंग वाटर माइट रिसीव एन इलेक्ट्रिक शॉक एंड बी किल्ड. क्यों? क्योंकि अगर हम इलेक्ट्रिक मटेरियल पे पानी डालेंगे तो उसका अर्थिंग हो जाएगी उससे, और वो हमें क्या होगा, वी विल गेट शॉक. अ कार्बन डाइऑक्साइड एक्सटिंग्विशर इज द बेस्ट थिंग टू फाइट एन इलेक्ट्रिकल फायर.
अगर इलेक्ट्रिकल फायर है तो सबसे बेस्ट है कि हम कार्बन डाइऑक्साइड का यूज़ करें. वी स्पेंड मिलियन ऑफ रुपीज ईच ईयर इन फाइटिंग फायर्स एंड वी स्पेंड मोर ट्राइंग टू फाइंड न्यू वेज ऑफ प्रिवेंटिंग फायर्स फ्रॉम हैपनिंग एंड गेटिंग आउट ऑफ कंट्रोल. ऑन द होल वी हैव लर्नड रादर वेल टू कंट्रोल फायर एंड पुट इट टू गुड यूज इन आवर एवरीडे लाइफ. ओके, नाउ वी हैव सीन व्हाट इज द एडवांटेजेस एंड डिसएडवांटेजेस ऑफ फायर. लॉन्ग अगो देयर वर नो फायरमैन. व्हेन फायर ब्रोक आउट एवरीबॉडी बिकेम अ फायर फाइटर. जैसे आजकल फायर पंगल के दमकल गाड़ियाँ होती ना आग को रोकने के लिए, पहले टाइम में वो सब नहीं थी. तो पहले क्या थे, पहले लोग बुझाते थे. तो दोज पीपल आर कंसिडर्ड एज फायर फाइटर्स. पीपल फॉर्म्ड ह्यूमन चेन्स. कैसे? दे फॉर्म ह्यूमन चेन्स एंड पास ब्लैंकेट्स ऑफ वाटर फ्रॉम अ वेल और टू अ पॉन्ड टू द ब्लेज. जहाँ पे आग लगी है पहले टाइम में क्या करते थे, एक चेन बना लिया करते थे और कीली ब्लैंकेट को पास ऑन करते थे और फिर उस जगह पे रखते थे जहाँ पे. नाउ देर आर लॉस अबाउट बिल्डिंग कंस्ट्रक्शन विच एंश्योर दैट स्पेस इज लेफ्ट बिटवीन बिल्डिंग्स टू रिड्यूस फायर रिस्क. अब क्या है, बिल्डिंग्स के बीच में क्या कहते गैप रखा गया ताकि अगर एक बिल्डिंग में आग लगे तो दूसरी बिल्डिंग को ना पकड़े. मस्ट एंश्योर ऑब्जर्वेंस ऑफ फायर प्रिवेंटिंग नॉर्म्स. Bans on of fire fighting workers with special equipments known as fire brigades. ठीक है, अब क्या है, अब गाड़ियाँ चलती हैं फायर को रोकने के लिए. They are there to put out fires. Firefighters are highly trained people. जो आग को बुझाने वाले लोग होते हैं वो ट्रेंड होते हैं, उनको सिखाया जाता है हाउ टू स्टॉप फायर. दे कट ऑफ इलेक्ट्रिसिटी सप्लाई, नॉक डाउन डेंजरस वॉल्स, spray water and other material to bring fire under control. They are also trained in first aid so that they can help people suffering from burns or from effects of smoke. मतलब जब आग लगती है तो धुआं भी उड़ता है और कई लोगों को धुएं से भी प्रॉब्लम होती. तो these firefighters are trained not only to stop fire but they are trained to give first aid to the people who are burned. शुरुआती जो मेडिकल ट्रीटमेंट होता है जो हम कर सकते हैं फायर फाइटर्स को वो भी सिखाया जाता है. द डिस्कवरी ऑफ फायर एंड इट्स यूजेस हेल्प अर्ली मैन टू कोप अप विद नेचर बेटर एंड ग्रेजुअली अडॉप्ट अ सेटल मोड ऑफ लाइफ. पुराने लोगों ने जब फायर को करा स्टैब्लिश किया तो उन्होंने सीखा और उससे उनकी लाइफ ईजी हो गई. फायर इज स्टिल वर्शिप्ड इन मेनी पार्ट्स ऑफ द वर्ल्ड. फायर इज इंडीड अ फ्रेंड बट एज वी नो इट कैन बी अ डेंजरस एनिमी वंस इट गेट्स आउट ऑफ कंट्रोल. मतलब फायर जब तक हमारी दोस्त है जब तक वो हमारे कंट्रोल में है, और डेंजरस कब है, जब वो हमारे कंट्रोल के बाहर हो जाती है. आई होप यू हैव अंडरस्टूड द चैप्टर. थैंक यू.